दोस्तों मैं हूं गौहर के बिजनेस आइडिया में आपको स्वागत है यूट्यूब पे। और हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों ये मेरे गांव में एक खटाल है, डेयरी फार्म है। एक गाय 38,000 रुपये में लाए हैं। इनके मालिक नहीं हैं, सामने नहीं आना चाह रहे वीडियो में। इस गाय का रेट है 38,000 रुपये में, ये ख़रीद के लाए हैं बगल के सेल्समैन से। और इसका दूध हो ये 12 से 14 लीटर अभी है दिन का। देखिए थान बाट इस गाय का। इसको देखिए, अभी 6 से 7 महीने की गाभिन है। लमसम इसका अभी 4 से 5 लीटर दिन का दूध है। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। इस गाय का ये काफ है, 8-9 महीना हो गया इसको। इस गाय का ये नई वाली गाय जो इसका काफ ये है, मेल है। मेरे फार्म यही रात में बांधने का यहाँ पे जगह है। एक और काफी गाय है, ये भी 12 से 14 लीटर दिन का दूध करती है। यही इनका छोटा सा डेयरी फार्म है।